गाँव में हमें बहुत सारे पेड़ दिखे। वाओ, दे आर सो क्यूट। और हम पहुंचे ऐसे ही अपने गाँव। ये हमारा प्यारा सा। फिर हमने इनको यहाँ ड्रॉप किया क्योंकि हमें कॉलेज भी जाना था। हमने इनको टाटा बाय किया, चलो जाओ बाय। फिर हमने यहाँ से यू टर्न लिया और अब हम जा रहे हैं हमारे खेत पर मम्मी से मिलेंगे। और हम आ गए अपने खेत पर और ये आ गया है खेत। बोरिंग मम्मी, हाय मम्मी। और पापा भी आ गए थे। हाय पापा। चलो, बहुत अच्छा लग रहा था मुझे यहाँ पर मम्मी से मिलके, पापा से मिलके। यहाँ ये दोनों बातें कर रहे हैं और अब हम जा रहे हैं अमरूद के बगीचे में। वाह, इतने सारे अमरूद। मेरे पापा और मम्मी दोनों अमरूद तोड़ रहे हैं हमारे। ये मुझे भी अमरूद मिला। वाह, मम्मी ने इतने सारे अमरूद तोड़ रही हैं और इतने सारे अमरूद के पेड़। एक और मिला है, एक और अमरूद मिला।